दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि सिंगापुर एक ऐसी कंट्री है जहाँ पे कूड़ा ही नहीं है। वही दिल्ली में एशिया का सबसे बड़ा कूड़े का पहाड़ है। आखिर ये लोग कूड़े का क्या करते हैं? सिंगापुर 2400 से ज्यादा ट्रकों से कूड़े को इकट्ठा करता है और फिर फैक्ट्री में ले जाकर 1000 टेम्परेचर में रखता है। और ये फैक्ट्री दिन भर 24 घंटे चलती है और इससे जनरेटेड हीट से बिजली पैदा होती है। और जो राख वगैरह बचता है उनसे ये ब्रिक्स और रोड बनाने के काम में आता है। और जलने पर जो हार्मफुल गैसेस निकलते हैं ये उन्हें भी फिल्टर करके छोड़ देते हैं।